असलकुम सामिन मोहतरम जानकारी इंफॉर्मेटिव में आपको खुश आमदीद कहते हैं नाजरीन मोहतरम दुनिया में मुख्तलि बसने वाले लोगों के रस्म व रवाज उनकी पहचान होते हैं और वो अपनी पहचान की वजह से ही दुनिया में जाने जाते हैं अगर जो दुनिया में कुछ ऐसे लोग भी पाए जाते हैं जिनका रहन सहन और मामलत ज़िंदगी एक दूसरे से यकसर मुख्तल है और कुछ ऐसे अजीब व गरीब रस्म व रवाज भी होते हैं जो माशरे में रहने वाले आम इंसानों को हैरत में मुब्तला कर देते हैं जैसे कि हिंदुस्तान मुख्तलफ अकवाम में तकसीम ऐसा मुल्क है जहाँ मीशत की तरक्की के साथ साथ आई टी की सन्नत मजबूत हुई है और हर फर्द के हाथ में मोबाइल फोन या बड़ी तादाद में नौजवान इंटरनेट की सहूलत से मुस्तफ हो रहे हैं लेकिन इसके साथ साथ मुतद हिंदुस्तानियों को इस जिद्दत के साथ उस वक्त शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है जब मुकदस गायों और माशरे की अजीब व गरीब रसमात उनके रस्ते में फाइल हो जाती हैं ऐसी रसूमत जिन्हें हजम करना मुश्किल होता है मगर वो इससे मुंह नहीं फेर सकते हिंदुस्तान की ऐसी ही अजीबो गरीब और अनोखी रसूम के बारे में आज हम आपको आगा करेंगे लेकिन वीडियो के आगाज से कबल मेरे तमाम नए आने वाले मोजी नाजरीन से गुजारिश है इंफॉर्मेशन के इस मुख्तलिफ चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पे जाकर घंटी के बटन को क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली लेटेस्ट अपडेट आप तक बसानी पहुंचती रहे नंबर एक पर चलना नाजरण मोहतरम जनूबी हिंदुस्तान के लोग हिमेटी नामी फेस्टिवल को बरहना पाओ के साथ जलती हुई लकड़ियों पर चल कर मनाते हैं ये आग पर चलना किसी हिंदू देवी को खराज अकीदत पेश करने के लिए किया जाता है तो यही वो रस्म है कि जल्दी में इसे अबूर करने की बजाय लोग किसी बाग में चहल कदमी के अंदाज में जलते कोयलों पर चलते नजर आते हैं इसमें हिस्सा लेने वाले अफराद को बाद में अपने जले हुए पैरों का इलाज करना पड़ता है और कई बार तो शदीद या बदतरीन जख्मों की वजह से वो माजूरी का भी शिकार हो जाते हैं नंबर दो खुटे आरोप लटकना नाजरीन मोहतरम थुकम नामी फेस्टिवल में हिंदू तेज धार बुक्स या खोटियों पर अपने जिसमो के बल लेट जाते हैं और फिर इन्हें रस्सी की मदद ऐसी जमीन से उठाकर फिजा में लटका दिया जाता है जुनूबी हिंदुस्तान में होने वाले इस मेले पर हिंदुस्तानी हुकूमत ने इंसानी के दबाव पर पाबंदी लगा दी थी मगर अब भी इस रस्म को मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं किया जा सका नंबर थ्री बुल फाइटिंग स्पेन के मुकाबले में हिंदुस्तानी बुल फाइटिंग या जली कुटो बगैर किसी रस्सी या हथियार के होती है जबकि बैल को भी मुकाबले के बाद मारा नहीं जाता क्योंकि हिंदुओं के लिए वो मुकदस होता है जुनूबी हिंदुस्तान में काश्तकारी के मेले के मौका पर इसका इनका होता है और ये हिंदुस्तान का खतरनाक तरीन खेल भी माना जाता है जिसमे नौजवान समेत हर उम्र के अफराद पूरे जोशो खरोश से हिस्सा लेते हैं तहम सैकड़ों अफराद की हलाकत के बाद इस पर सुप्रीम कोर्ट में पाबंदी की दरखास्त आयद की गई है जो तहाल जेर समात है नंबर फोर बालों की तजारत नाजरीन मोहतरम हिंदुस्तान में मनाए जाने वाले कई मजहबी त्यौहारों में लोग अपने बाल मुड़वाते हैं बाद में अकीदत मंदों के ये बाल दीगर मुल्कों को बरामद कर दिए जाते हैं इस वक्त हिंदुस्तान बालों की बरामद में दुनिया में सरे सरफहरिस्त है मुख्तलिफ हिंदुस्तानी मंदिरों से हिसाब से बाल होल सेलर को फ़रोग किए जाते हैं इससे मंदिरों की आमदनी में खासा इजाफा होता है जिससे बहुत से समाजी काम बगैर किसी रुकावट के सर अंजाम पाते है। एक किलो बालों की कीमत 250 डॉलर है जब आज से 15 साल पहले एक किलो बाल 20 डॉलर में फरोख्त होते थे नंबर फाइव बेवाओं को जलाना नाजरीन मोहतरम सदियों से हिंदुओं में शोहर की मौत के बाद उसकी बीवी को जिंदा जला देने की रस्म जिसे सिती भी कहा जाता है मौजूद है इस पर बरतानवी साम्राज्य ने अठारह में पाबंदी लगा दी थी मगर अब भी हिंदुस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में इस पर अमल किया जाता है हालांकि मौजूदा हिंदुस्तानी की जानव से इसको अदा करने पर सख्त सजाएं भी दी जाती है नंबर छह बच्चों को बुलंदी ऐसी उछालना हर साल दिसम्बर में रियासत कर्नाटक में एक मंदिर में एक सौ बच्चों को छत ऐसी नीचे उछाल खाला जाता है 200 फीट बुलंदी से नीचे फेंके जाने वाले बच्चों को पकड़ने के लिए मर्दों का एक ग्रुप कपड़ों का जाल लिए खड़ा होता है इस अनोखी रस्म की वजह से शादीशुदा जोड़ों की जानिब से खुशहाली के साथ मजीद बच्चों की ख्वाहिश होती है वो पूरे जोश और खरोश से इसमें हिस्सा लेते हैं इनका ये भी मानना है कि इस रस्म से बच्चे की सेहत अच्छी होती है और खानदान की किस्मत खुल जाती है नंबर सेवन फूड रोलिंग कर्नाटक के कुछ मंदिरों में जाने का मौका मिले तो आपको रुक कर नीचे लेटने और फरश पर रोल या घूमने का हुक्म दिया जाएगा इन घूमते हुए जिस्मों को ऐसी गजा के ढेरों पर रोल होना पड़ता है जो ब्रह्मन देते हैं और ये ब्राह्मणों से निचली जातों पर फर्ज है कि वो ये रस्म अदा करें क्योंकि इससे इनके ख्याल में जल्दी अमराज का इलाज होता है मुर्गियों से जादू करना हिंदुजम में किसी पर जादू करना रिवायात का हिस्सा है इस मकसद के लिए जो एक तरीके कार इख्तियार किया जाता है वो सफेद मुर्गी को काटना होता है जिसके बाद मुर्गी के टुकड़े इस जंतर मंतर करने वाले आमिल के घर के पास फेंक दिए जाते हैं जिस शख्स आरोप झाड़ फोंक की जाती है है। उससे मुख्तलि सवाल किए जाते हैं और शैतानी असर ऐसी निकालने की कोशिश की जाती है क्यूँकी उनका मानना है की शैतान या बदरूहें सफ़ेद मुर्गियों ऐसी डरती है जुबान का छेदना लम्बी और तेज़ सुइयों के जरिए जुबान को छेदा जाता है ये सुइया आम तौर पर लकड़ी या स्टील से बनाई जाती हैं और ये इतनी बड़ी होती है की जुबान छेदने के बाद मुंह से ही बाहर निकल जाती है ऐसा अनोखा काम हिंदुस्तान के मुतद मेलों में होता है और आम तौर पर इसकी वजह शादी की ख्वाहिश होती है लड़कियों की नस्ल कशी ये समाजी बुराई दुनिया के कई ममालिक में है मगर इसमें सर फरिश हिंदुस्तान है जहाँ लड़कों को तरजीह दी जाती लड़कियों को पैदाइश से कबल माँ के पेट में खत्म करवा दिया जाता है कई बार तो पैदाइश के बाद भी इन नन्नी परियों को हलाक कर दिया जाता है दिलचस्प या अफसोसनाक पर यह है इस रिवायत पर उन्नीसवी सदी से पाबंदी आए मगर इसकी रोकथाम थाम नहीं हो सके शामिन मोहतरम ये था हमारा आज का टॉपिक उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा नई वीडियो के साथ बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे अल्लाह ताला हम सबको कुरान और सुन्नत पर चलने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला आपका हमारा सबका हम नासिर हो अल्लाह निगेबान